Hello student, how are you? Today I am going to teach you sound of A, E, I, O and U. Student, जैसा कि आप जानते हैं कि इंग्लिश में टोटल 26 लेटर होते हैं जिन्हें हम अल्फ़ाबेट बोलते हैं। उनमें से 5 वॉवेल होते हैं और 21 कॉन्सोनेंट्स होते हैं। तो जो वॉवेल है साउंड ऑफ ए, ई, आई, ओ, यू, उसी से मैं आज आप लोग को वर्ड पढ़ाऊंगी। साउंड ऑफ ए, साउंड ऑफ ए, ई, आई, ओ, यू। ए, ई, आई, ओ एंड यू। तो सबसे पहले हम यहाँ लिख लेते हैं। यहाँ पे हम लोग को लिखना है ए साउंड, और यहाँ पे लिखना है ई, और यहाँ पे आई, और यहाँ पे ओ, और यहाँ पे यू। ए, ई, आई। तो स्टूडेंट अब देखिए यहाँ पे साउंड ऑफ ए लिखेंगे, यहाँ पे साउंड ऑफ ई, और यहाँ पे साउंड ऑफ आई, साउंड ऑफ ओ और साउंड ऑफ यू। इसी तरह स्टूडेंट आप अपने कॉपी में हेडिंग लिखेंगे। सबसे पहले साउंड ऑफ ए, ई, आई, ओ, यू, और यहाँ पे डेट लिखेंगे, CW लिखकर यहाँ डेट लिखेंगे। आज का डेट है 20 है, और 4 मंथ है, 2021 ईयर है। और यहाँ पे ए, ई, आई, ओ लिखेंगे। उसके बाद स्ट्रेट लाइन, यहाँ पे स्ट्रेट लाइन को खींचेंगे। अब चलिए हम स्टार्ट करते हैं यहाँ से। स्टूडेंट हमें सुंदर सुंदर कॉपी हमारी नीट एंड क्लीन दिखने के लिए हमें ये सही पोजीशन ज़रूरी है कि किस लेटर को हमें कहाँ लिखना है। तो सबसे पहले आप ए लिख लेंगे, उसके बाद ये स्ट्रेट लाइन खींचेंगे, ई, आई, ओ, यू। इसी तरह कॉपी पे करनी है। अगर आपसे अगर एक कॉपी पे, एक पेज पे ये 5 वॉवेल आप साउंड नहीं लिख पाए तो आप 2 पेज ले सकते हैं। ए, ई, आई को एक पेज करिएगा और ओ, यू को दूसरे पेज में। चलिए अब लिखना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सबसे हल्का है, ये सारे बच्चों को पता है, CAT, कैट। कैट मीन्स होता है बिल्ली। तो स्टूडेंट ये साउंड ऑफ ए है। यहाँ देखिए ए साउंड आ गया ना, तो इसी तरह हम लोग को बनाना है। यहाँ पे देखिए ए साउंड आ रहा है, इसी तरह हम लोग आगे चलेंगे। BAT बैट, RAT रैट, MAT मैट, HAT हैट, MAN मैन, FAN फैन। उसके बाद JAR जार, FAR फार, FAR फार, BALL वॉल। नेक्स्ट देखिए ई से PIN पिन, TIN टिन, SIN सिन, PIT पिट, स्टूडेंट ये साउंड ऑफ ई है, PN पेन। यहाँ पे आई साउंड लिखेंगे,
PEN pen, TEN ten, HEN hen, MEN men, LET late, GET gate, PET pet, BET bet, BEAN bin, GET gate, WET wait, SEP set। ये स्टूडेंट ई साउंड है। अब चलिए आई साउंड लिखते हैं। TIN पिन, TIN टिन, SIN सिन, ZIP जीप, HIT हीट, PIT पीट, DIG डीप, LIP लिप, BIG बिग, SIT सिट। अब स्टूडेंट ओ साउंड, COT कोट, DOT डॉट, POT पॉट, HOT हॉट, LOT लोड, LOG लॉग, DOG डॉग, HOP होप, MOP मोप, TOP टॉप, हॉट। COW काउ। अब स्टूडेंट यू साउंड, NUT नॉट, PUT पुट, HUT हट, CUT कट, MUG मग, JUG जग, NUN नन, HUG हग, BUT बट, RUN रन। ये स्टूडेंट
साउंड ऑफ AEIOU है, जिसे यहाँ पे आपको अपनी कॉपी पे लिखना है। मैं अब रीडिंग करवा देती हूँ आप लोग को। अब स्टूडेंट आप लोग रीडिंग करेंगे साउंड ऑफ AEIOU को। तो यहाँ देखिए, CAT कैट, कैट मीन्स बिल्ली, BAT बैट, बैट मीन्स बल्ला, RAT रैट मीन्स चूहा, MAT मैट, मैट मीन्स चटाई, HAT हैट मीन्स टोपी, MAN मैन मीन्स आदमी, FAN फैन मीन्स पंखा, JAR जार, जार मीन्स जार, FAR फार मीन्स दूध, BALL बॉल, बॉल मीन्स गेम। अब साउंड ऑफ PEN पेन मीन्स कलम, TEN 10 मीन्स 10, HEN हैन मीन्स मुर्गी, MEN मैन मीन्स आदमी, LET लेट, लेट मीन्स LET लेट, GET गेट, गेट मीन्स पाना, PET पेट मीन्स पालतू, BEN वेन, वेन मीन्स सेम, WET वेट, वेट मीन्स गीला, DEN देन मीन्स गुफा। और स्टूडेंट ये साउंड ऑफ आई है, PIN पेन, पिन मीन्स सुई, TIN पिन, पिन मीन्स कनस्तर, SIN सिन, सिन मीन्स पाप करना, ZIP जिप मीन्स चैन, HIT हिट, हिट मीन्स मारना, PIT पिट मीन्स गड्ढा, DIG डिग मीन्स खोदना, LIP लिप मीन्स होल, BIG बिग, बिग मीन्स बड़ा, SIT सिट मीन्स बैठना, COT कोट, कोट मीन्स खाट, DOT डॉट, डॉट मीन्स ये वाला डॉट पॉइंट बिंदु, POT पॉट, पॉट मीन्स बर्तन, HOT हॉट, हॉट मीन्स गरम, LOT लॉट, लॉट, लॉट मीन्स बहुत सारा, LOG लॉग, लॉग मीन्स लकड़ी, DOG डॉग, लकड़ी या लकड़ी का गट्ठा, डॉग मीन्स कुत्ता, HOP होप, होप मीन्स कूदना, MOP मोप, मोप मीन्स झाड़ू, COW काउ, काउ मीन्स गाय, NET नट, नट मीन्स अखरोट, PUT पुट मीन्स रखना, HUT हट, हट मीन्स झोपड़ी, CUT कट मीन्स काटना, MUG मग, मग मीन्स मग, JUG जग, जग मीन्स जग, NUN नन, नन मीन्स होता है सन्यासिनी, HUG हग, हग मीन्स गले लगाना, BUT बट, बट मीन्स लेकिन, RET रट, रट मीन्स RUN रन, रन मीन्स दौड़ना। ये देखिए स्टूडेंट, साउंड ऑफ ए है, CAT कैट, BAT बैट, RAT रैट, MAT मैट, HAT हैट, MAN मैन, FAN फैन, JAR जार, FAR फार, BALL बॉल, अब ये साउंड ऑफ ई, PEN पेन, TEN 10, HEN हैन, MAN मैन, LET लेट, GET गेट, PET पेट, BEAN बिन, WET वेट, DEN देन, PIN पिन, TIN टिन, SIN सिन, ZIP जिप, HIT हिट, PIT पिट, DIG डिग, LIP लिट, BIG बिग, SIT सिट, COT कॉट, DOT डॉट, POT पॉट, HOT हॉट, LOT लॉट, LOG लॉग, DOG डॉग, HOP होप, MOP मॉप, COW काउ, NUT नट, PUT पट, HUT, PUT पुट, HUT हट, CUT कट, MUG मग, JUG जग, NUN नन, HUG हग, BUT पट, RUN रन। स्टूडेंट ये आपका साउंड ऑफ AEIOU है। इसे आप इसी तरह हेडिंग लिखेंगे और इसी तरह ये जो है स्ट्रेट लाइन इस तरह से बनाएंगे आप, फॉर्मेट इसी तरह से बनाएंगे। उसके बाद यहाँ पे सबसे पहले साउंड ऑफ ए लिखेंगे,
फिर ई फिर आई। अगर एक पेज में आपसे नहीं हो पा रहा है तो आप दूसरा पेज ले लेंगे। फर्स्ट पेज में ए ई आई साउंड लिखेंगे और दूसरे में ओ और यू साउंड लिखेंगे। मैंने यहाँ पे 10 वर्ड्स आपको साउंड ऑफ ए ई आई ओ यू बताया है और आप इसे आप लिखेंगे ढंग से अच्छे राइटिंग में, नीट एंड क्लीन, और होमवर्क बना के व्हाट्सएप पे सेंड करेंगे। कोई दिक्कत ही तो मुझे बताएंगे। ओके स्टूडेंट्स, हैव ए नाइस डे। थैंक यू।